हाय, गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। आज आप लोगों का एक नया चैप्टर रेशियो स्टार्ट करने वाला हूँ। रेशियो सर लगभग हर चैप्टर में यूज़ होने वाली चीज़। जैसे आप परसेंटेज क्या करते हो, रेशियो में चेंज कर दो। जैसे 20%, फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होगी, 1/5, यानी 1:5। तो आप इसको रेशियो को मतलब परसेंटेज को रेशियो में कन्वर्ट कर सकते हो। रेशियो आपका CISI, पार्टनरशिप, प्रॉफिट लॉस में भी कभी कभी लग ही जाता है। तो लगभग हर जगह रेशियो आपके काम में आएगा। तो बाकी चैप्टर शुरू करने से पहले मैं आपको रेशियो बता देता हूँ। रेशियो में आपको बेसिकली दो तीन चीज़ें ध्यान देने वाली रहती हैं। जैसे कि सर मान लीजिए अगर कहीं आ गया 1.2 पे बार। सर बार क्या होता है? बार कुछ नहीं होता, रिपीटिशन होता है। जैसे 1.2222 करते हो तो हम रिपीटिशन को इतना लंबा ना लिख के दो पे क्या करते हैं, बार लगा देते हैं। अगर इसको हटाना हो तो हम लिख सकते हैं 1.2 पे बार है तो इसको आप लिख सकते हो 1, फिर 2/9। 1 × 2/9। यहाँ पे सर 1 प्लस हो जाता है, इसीलिए आप यहाँ पे मल्टीप्लाई करके दो ऐड करते हो तो यह आ जाएगा आपका 11/9। आई होप ये आप लोगों को क्लियर हो। इसके बाद सर आप देखिए, अगर मान लीजिए कोई नंबर है जैसे 10.212121, तो आप सर 10 लिखेंगे, पॉइंट लिखेंगे, दो दो नंबर का रिपीटिशन है सर, तो दो अंक पे क्या करेंगे आप, बार लगा देंगे। तो ये हो जाएगा आपका 10.21। इसको हटाने के लिए सर इसके नीचे 99 आप कर सकते हैं। तो बस बेसिकली इतना ही करना रहता है आपको, इसके बारे में बस इतना ही जानिए। तो आइए देखिए रेशियो क्या होता है। रेशियो कुछ नहीं होता है सर, रेशियो इज़ नथिंग बट इंटीजर। जैसा कि आप लोग देख रहे हो, रेशियो कुछ नहीं होता है। होता क्या है, इंटीजर होता है। मतलब कोई भी नंबर है, उस नंबर को उसके सबसे छोटे पार्ट में लिखने का तरीका क्या होता है सर, रेशियो होता है। इसको समझते हैं। मान लीजिए सर एक नंबर है आपका 10/12 है, आप इसको लिख सकते हो 5/6। आप 2 से डिवाइड किए 5 बार, 2 से डिवाइड किए 6, तो 5:6 क्या हो गया सर, इसका रेशियो हो गया। क्यों? इसके शॉर्टेस्ट फॉर्म में आप लिख रहे हो इसे। सो आई होप आप लोगों को क्लियर हुआ हो। चलिए एक क्वेश्चन देखते हैं। जो पहला क्वेश्चन है, इफ़ ए रेशियो बी इक्वल टू 1.2 पे बार, देन फाइंड एक्चुअल रेशियो। सर पिछले बार मैंने आपको बार समझाते हुए बताया, आप क्या लिखोगे सर, 1, फिर यहाँ लिखोगे आप 2/9, फिर आप क्या करोगे, 9×1 = 9, 2 11/9, और यही आपका आंसर हो गया। बार को सॉल्व करने का एक तरीका होता है सर, पहले पूरा नंबर लिखिए, बार है, फिर जिस पे बार नहीं है सर ये नंबर, उसको माइनस करिए, और 9 तो रहेगा ही, और यहाँ से क्या आ जाएगा, 11/9। तो ये भी आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा सर। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं सर। लिखा है, इफ़ बॉय एंड गर्ल्स रेशियो इज़ 1.44, देन टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट इज़ 66, देन फाइंड द नंबर ऑफ गर्ल्स। देखिए सर, बॉय रेशियो का क्या है, 1.44। जैसे कि सर 1.44 है, रिपीटिशन है सर, तो हम इस 4 को ना लिख के यहाँ पे क्या लगा सकते हैं, बार लगा सकते हैं। अब जैसे ही आप बार लगाओगे सर तो इसको सॉल्व करोगे, कितना आ जाएगा, 4 पे 9, 9 होगा, 9 4 13, मतलब 13/9 आ गया सर, जो आपका यहाँ है। अगर आप चाहो तो ऐसे भी कर सकते हो, जिस पे बार है टोटल नंबर लिखो, जिस पे बार नहीं है उसको माइनस करो अपान 9, तो यहाँ से भी आपकी वैल्यू कितनी आ जाएगी सर, 13/9। सो आप देखो 13/9 मतलब बॉय गर्ल कितने हुए, 13 9, और टोटल कितने हुए, 13 + 9 = 22। टोटल 22 का लड़के हैं, मतलब रेशियो है टोटल 22 स्टूडेंट का। अब इस 22 की वैल्यू कितनी दी हुई है सर, 66। तो आपको 9 की पूछ रही है सर, तो कितनी हो जाएगी, 27, क्योंकि 22 की वैल्यू आपको 66 दी हुई है। एक की वैल्यू आपकी 3 हो जाएगी, तो 9 की 27, और यही आपका आंसर होगा। सो आई होप ये आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। चलिए सर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहाँ पर हम इसे बार में कन्वर्ट करते हैं, कहाँ नहीं, इसको भी ध्यान देना होता है सर। जैसे सर आपका लिखा है, इन ए क्लास बॉय एंड गर्ल्स रेशियो आर 1.44 एंड टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट इज़ 1220, देन फाइंड द नंबर ऑफ गर्ल्स। देखिए सर, अब आप यहाँ पे बार में मत चेंज करिएगा, इससे फ़ायदा क्या होगा सर, 1.44 को अगर आप बार में चेंज करते हो, लिखोगे 1.4, और मिलेगा कितना आपको, 13/9। लेकिन जब आप इसे ऐड करोगे ना सर तो ये कटता नहीं है आसानी से। कहीं आपको इस बात का ध्यान देना होगा कि कहाँ आपको बार में कन्वर्ट करना है, कहाँ नहीं कन्वर्ट करना रहता है। तो आप इसको सीधे लिख सकते हो सर, 144/100। दशमलव के नीचे एक लगाते हो, जितने अंक रहते हैं उतने ज़ीरो कर देते हो आप। दशमलव के नीचे यहाँ पे एक लगाओगे, उसके बाद 2 4 हैं तो आप यहाँ पे ज़ीरो लगा दोगे। अब आप इसको 2 से काट दीजिए, या 72, और ये हो जाएगा 50। यानी बॉय कितने हैं, 72, गर्ल कितनी है, 50। तो टोटल रेशियो कितना हो जाएगा सर, टोटल स्टूडेंट कितने हो जाएंगे, 72 + 50 122। 122 की वैल्यू कितनी दी हुई सर, 1220, तो एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी सर, 10। तो 50 की वैल्यू कितनी आ जाएगी सर,
500 और यही आपका आंसर होगा। आई होप ये आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है सर, इन ए क्लास बॉय एंड गर्ल्स रेशियो आर 1.66 एंड बॉयज़ आर 20 मोर देन गर्ल्स, फाइंड टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट। देखिए सर, यहाँ पे आप करेंगे जब 1.6 पे बार को आप सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा 15/9। आप इसको सॉल्व करेंगे तो इसको मिलेगा 5/3, यानी 5/3, यानी बॉय कितने हैं सर 5, गर्ल्स कितनी है 3, डिफरेंस कितने का है सर दोनों में 2 का, और इस 2 की वैल्यू कितनी दिया है 120। तो देन टोटल स्टूडेंट कितना है सर, 2 की वैल्यू 120, तो 1 की वैल्यू कितनी आ गई सर 60, तो 8 की वैल्यू सर 60 × 8 बराबर 480 स्टूडेंट, और यही इस क्वेश्चन का आंसर है। सो आई होप ये आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। बस आपको सर ध्यान देना रहता है कि कहाँ पे आपको बार को बाई 9 करके चेंज कर दे और कहाँ आपको नहीं चेंज करना रहता है। ये क्वेश्चन पे डिपेंड करेगा कि आपको क्वेश्चन दिया किस रूप में है। जैसा क्वेश्चन दिया हो उसी हिसाब से आप उसको क्या करते हो सर, एडजस्ट कर लेते हो। चलिए सर नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अब सर आते हैं सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक, मर्जिंग ऑफ रेशियोज़। रेशियो को हम मर्ज कैसे करते हैं, तो आइए देखते हैं इसमें क्या होता है। मर्जिंग रेशियो देखते हैं सर। कहता है इन द गिवन रेशियो इफ़ वन टर्म इज़ कॉमन देन वी टेक एलसीएम और मल्टीप्लाइंग बाई कॉमन टर्म्स इन अपोजिट साइड। कहता है अगर जो आपका टर्म्स दिया हो सर उसमें कोई भी एक टर्म कॉमन हो तो उसी टर्म को अपोजिट एंगल गुणा कर देते हैं। चलिए मैं आपको बताता हूँ करते कैसे हैं। जैसे आपके सामने क्वेश्चन है सर, A/B इक्वल टू 3/7 एंड B/C 4/5, देन फाइंड A/B/C। अब आप देखिए सर, A/B 3/7 है सर और B/C 4/5 है। यहाँ पे सर B देखिए कॉमन है, B यहाँ भी है, B यहाँ भी है। B की वैल्यू यहाँ कितना है 7, तो मैं यहाँ 7 मल्टीप्लाई कर दिया। B की वैल्यू यहाँ कितना है 4, तो मैं यहाँ 4 मल्टीप्लाई कर दिया, जिससे मुझे A बराबर कितना मिलेगा सर 12, B बराबर कितना मिलेगा सर 28, यहाँ भी B बराबर कितना होगा सर 28, और C बराबर कितना होगा 35। तो 12, 28, 35 इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। एक बार फिर से देखते हैं सर। जहाँ पे देखिए सर, यहाँ पे B की वैल्यू 7 है, यहाँ पे B की वैल्यू 4 है, तो हम B की वैल्यू को बराबर कर देंगे। बराबर कैसे करेंगे, यहाँ पे 7 से मल्टीप्लाई करेंगे और यहाँ पे 4 से मल्टीप्लाई करेंगे। मल्टीप्लाई करेंगे सर तो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में करना रहता है, तो 3 में भी 4 का मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा 12, 7 में 4 का करेंगे तो आ जाएगा सर 28, यानी ये A हुआ, ये B हुआ, और C में 7 बचे 35, और यही आपका रिक्वायर्ड रेशियो होता है। सो आई होप ये आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। जो भी टर्म कॉमन है सर उसको दोनों टर्म में क्या करिए, गुणा करिए। इस टर्म को यहाँ पे मल्टीप्लाई गुणा करिए, सॉरी इस टर्म को जो यहाँ पे वैल्यू है उसको यहाँ पे करिए मल्टीप्लाई, और यहाँ पे जो टर्म है उसको यहाँ मल्टीप्लाई करिए और आंसर निकाल दीजिए। सो आई होप ये आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। आइए सर देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कहता है कि सर इफ़ A/B इक्वल टू 3/7 एंड B/C इक्वल टू 2/1 एंड A+2B + C बराबर 1640 देन फाइंड B-C। तो आपको B-C की वैल्यू बनानी है। कहता है कि A/B अगर 3:7 में है, B/C 2:1 में है, तो A+2B + C बराबर 1640 हैं, तो आपको B-C की वैल्यू फाइंड करनी है। देखिए सर, आप लिखोगे A/B यहाँ पर दिया हुआ है सर 3/7 और B/C यहाँ पर कितना दिया है 2/। यहाँ पे देखिए सर B की वैल्यू 7 है तो मैं यहाँ 7 से मल्टीप्लाई करूँगा। यहाँ B की वैल्यू सर 2 है तो मैं यहाँ 2 से मल्टीप्लाई करूँगा, तो मुझे A/B/C मिल जाएगा। A बराबर कितना आएगा सर 6, B बराबर कितना आएगा सर 14 और C बराबर कितना आएगा सर 7। तो आपको A/B/C मिल गया सर। अब कह रहा है A2BC, यानी A की वैल्यू सर 6, 2B की वैल्यू सर कितनी है 14, इसमें 2 का मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा 28, और C कितना है सर 7। टोटल कितना हुआ सर 41 की वैल्यू यहाँ पे दे रखा है 1640, तो 1 की वैल्यू कितनी हो जाएगी सर 4। तो आपको पूछा हुआ है कि 28 - 7 यानी B-C पूछ रहा है सर, तो B की वैल्यू कितनी है सर 28, 2B की वैल्यू कितनी है 28 और यहाँ पे 7, तो 21 की वैल्यू कितनी है सर 840। इसकी वैल्यू सर 1 की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सॉरी मैंने गलती कर दी 40 आ जाएगी, तो 21 की वैल्यू सर 840 और यही आपका आंसर है। सो आई होप ये आप लोगों को क्लियर हुआ हो। आइए सर देखते हैं अगला क्वेश्चन।
मर्जिंग रेशियो बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है सर, इसको आपको पूरा समझना होगा। एक बार आप इसे समझ गए तो फिर मैक्सिमम 75% तक सारे अर्थमेटिक के क्वेश्चन रेशियो पर ही बेस्ड होते हैं। चलिए फिर देखते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट। इफ़ ए रेशियो बी इक्वल टू 1:2, अगर ए और बी का अनुपात 1:2 है, एंड सी अपॉन ए प्लस 3 बी इक्वल टू 5:7, और सी अनुपात ए प्लस 3 बी 5/7 है, तो आपको ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर अपॉन सी स्क्वायर फाइंड करना है। सर देखिए यहाँ पर ए बराबर कितना दिया है सर 1, बी बराबर कितना दिया है 2। अब आप यहाँ से वैल्यू रखे निकालिए सर, तो कितना आ जाएगी 1 और 6, आप यहाँ पर करेंगे सर तो हो जाएगा सी अपॉन 1 प्लस 2 बी है, तो यहाँ हो जाएगा 6 इक्वल टू 5/7। 7 से 7 कट गया तो सी की वैल्यू कितनी आएगी सर 5। अब सी की वैल्यू आपको मिल गई है सर, कितनी है 5, तो आपको ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर अपॉन सी स्क्वायर निकालना है सर। तो ए स्क्वायर यानी 1 का स्क्वायर, बी स्क्वायर मतलब 2 का स्क्वायर, सी स्क्वायर मतलब 5 का स्क्वायर, यानी आपको कितना मिलेगा 1 + 4/25, यानी ये टोटल कितना हो जाएगा 5/25। 1 और 5 काटेंगे तो आपको कितना आएगा 1/5, और यही आपका आंसर होगा सर। सो आई होप ये आप लोगों को क्लियर हुआ होगा, क्योंकि यहाँ ए और बी की वैल्यू सर दी हुई है, तो हम यहाँ से सी की वैल्यू क्या कर सकते हैं सर, फाइंड कर सकते हैं। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होता है। कह रहा है सर इफ़ ए रेशियो बी इज इक्वल टू 1:2, मतलब ए और बी का अनुपात 1:2 है, एंड सी माइनस ए अपॉन सी प्लस बी का अनुपात 8:13 है, तो आपको ए प्लस बी प्लस सी 29 गिवन है, तो आपको बी की वैल्यू बतानी है। सर देखिए यहाँ से ए की रेशियो की वैल्यू कितनी दी है 1, बी की कितनी दी है यहाँ पे 2, C-1 मतलब C माइनस ए किया है सर, तो ए की वैल्यू कितनी करेंगे -1, यहाँ पे बी रखेंगे कितनी आ जाएगा 2, यहाँ पे कितना हुआ 8/13, तो यहाँ से सर आप C की वैल्यू कितनी फाइंड कर लेंगे 29/5। अब सर यहाँ पर रख दीजिए सर, तो मिलेगा क्या 1 + 2 + 29/5 = 29, यानी टोटल ऐड करेंगे सर तो कितना हो जाएगा। अब सर यहाँ पे LCM लेंगे, 1 मिनट फिर से करके बताता हूँ सर। आप यहाँ पे LCM लेंगे, ये हो जाएगा 5, यहाँ बाई 1 करते हैं, बाई 1 करते हैं, यानी हो जाएगा 5, ये हो जाएगा 10, और ये हो जाएगा 29। जब आप ऐड करेंगे सर तो ये हो जाएगा 44/5। सो वही यहाँ पे लिखा हुआ है, जब इन तीनों को आप ऐड करेंगे कितना आएगा 40.44/5। इसकी वैल्यू कितनी दी सर 29, तो 2 की वैल्यू कितनी हो जाएगी सर, अगर इसकी वैल्यू इतना है तो 1 की वैल्यू यहाँ से कितनी हो जाएगी सर 29 × 5/44, तो यहाँ पे 2 की वैल्यू पूछा है सर, 2 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, 22 बार में ये कट जाएगा, और 145/29 आपका आंसर हो जाएगा। सो आई होप ये आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। आपको कुछ नहीं करना रहता है सर, आप अपने जो वैल्यू दी हुई होती है ए बी की, उससे आप सी की वैल्यू फाइंड करेंगे और यहाँ पे रख के कंपेयर कर देंगे, वहाँ से आपको 1 की वैल्यू मिल जाएगी, 1 की वैल्यू मिल जाएगी, तो फिर आपको बी पूछा है, बी की वैल्यू कितनी है सर 2, तो बी की वैल्यू यहाँ से निकाल लेंगे। आई होप ये आप लोगों को क्लियर होगा। आइए सर देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है सर ए रेशियो बी इक्वल टू 3:4, बी रेशियो सी इक्वल टू 1:2, सी रेशियो डी इक्वल टू 1:3, एंड डी रेशियो ई इक्वल टू 4:5। तो आपको फाइंड करना है वैल्यू ऑफ ए क्रॉस, मतलब ए मल्टीप्लाई 6 इंटू डी ए मल्टीप्लाई सी डिवाइडेड बाई डी मल्टीप्लाई ई। देखिए सर एक चीज़ आपको बताऊं, अगर आपके रेशियोज़ कम होते हैं, जैसे A/B है, B/C है, तो आप उसको जो भी कॉमन रहता है उसका मल्टीप्लाई कर लेते हो, लेकिन यहाँ पे 5 रेशियो लगभग दिए हैं, जहाँ भी आपको 3 रेशियो से ज़्यादा होता है सर, इस तरह से मल्टीप्लाई ना करके हम, अगर मान लो आपको दिया हो जैसे A रेशियो B बराबर 1:2, B रेशियो C बराबर 2:3, C रेशियो D बराबर 4:5, तो सर हम लिखते हैं A, हम लिखते हैं B, फिर से बता देता हूँ, हम लिखते हैं सर A, हम लिखते हैं B, हम लिखते हैं C, हम लिखते हैं D। देखिए सर यहाँ पे A रेशियो B आप लिखे थे 1:2, B रेशियो C आप लिखे थे 2:3, और यहाँ पे लिखे थे सर 4:5, तो आपको कुछ नहीं करना रहता है, इधर जो गैप है सर यही नंबर आप उतारते चले जाओ 2, इधर देखिए सर 2 आएगा, और इधर क्या आएगा 3 आएगा, और इधर क्या आएगा 4 आएगा, आप मल्टीप्लाई कर दो, ये हो जाएगा 8, ये हो जाएगा सर 4 4 16, ये हो जाएगा सर 4 दूनी 8 24, और ये हो जाएगा 2 3 6 25 30, और यही आपका रिक्वायर्ड रेशियो होता है। तो बस वही यहाँ पे किया गया है सर, आप ध्यान दीजिएगा। आपने लिखा A रेशियो B, ठीक बताता हूँ सर, आपने लिखा A रेशियो B, 1 सेकेंड,
क्वेश्चन आ जाए। देखिए सर, आपने लिखा ए रेशियो बी 3:4, मैंने यहाँ लिख दिया सर। फिर है बी रेशियो सी 1/2, मैंने यहाँ लिखा है सर। सी रेशियो डी 1:3, मैंने यहाँ लिखा है सर। डी रेशियो ई 4:5, मैंने यहाँ लिख दिया सर। सर यहाँ पे ब्लैंक है, यहाँ कुछ भी नहीं था, तो मैंने चार, जो नंबर इधर होगा उसी को हम उतारते चले जाते हैं। जो नंबर इधर होगा हम इसको उतारेंगे, जो इसके इधर होगा हम आगे वाला नंबर उतारते हैं। इधर सर पीछे वाला, आगे वाला नंबर कितना उतरेगा, 2 2। पीछे कितना उतरेगा सर, 3। इधर सर पीछे कुछ भी नहीं बचा है, तो आगे क्या होगा, 4 4 4 4 उतरता चला जाएगा सर। अब आप मल्टीप्लाई करिए सर। जैसे आप मल्टीप्लाई करेंगे, 4 तियाँ 12, 4 चौक 16, 4 चौक 16 दूनी 32, 4 चौक 16 छक्का 96, और 5 तियाँ 15 छक्का 90, ओ सॉरी 15/120। अब आप इसको सर क्या करिए, अभी ये रेशियो के फॉर्म में है तो आप इसको और छोटा कर सकते हैं। सबको सर आप क्या करिए, 4 से डिवाइड कर दीजिए। तो ये सर आ जाएगा आपका 4 तियाँ 12, 4 8 24 30, मतलब 4 से डिवाइड करेंगे तो आप इतनी बार में डिवाइड हो जाएगा। अब आपसे पूछ रहा है ए क्रॉस सी, ए मतलब 3, सी मतलब 8, यानी 3 × 8। फिर आप पूछ रहा है डी क्रॉस ई, डी कितना है 24, ई कितना है 30, तो 24 × 30। जब आप इसको काटेंगे 8 तिरिक 24, 3 से 3 कट गया, यानी 1/3 आपका आंसर होगा। सो आई होप ये आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। जो भी नंबर सर अगर आगे गैप है तो आगे वाला नंबर, पीछे गैप है तो पीछे वाला नंबर आप लिखते जाएंगे उसके आगे, और बाद में मल्टीप्लाई कर लेंगे। अगर 2 या 3 रेशियो दिया होता है तो हम नॉर्मल यूज़ करते हैं, और उसके बाद अगर 3 से ज़्यादा होता है सर तो हम ये तरीका लगाते हैं। आइए सर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। मर्जिंग ऑफ रेशियो नियर अबाउट ख़त्म होने वाला है। अब आप देखते हैं कॉन्टिन्यू प्रोपोर्शन क्या होता है। कॉन्टिन्यू प्रोपोर्शन जो होता है सर, कॉन्टिन्यू प्रोपोर्शन देखते हैं सर। इट ऑलवेज इन जीपी। ये कॉन्टिन्यू प्रोपोर्शन मैक्सिमम केस में क्या होता है, जीपी में होता है। जैसे सर आपका दिया ए रेशियो बी बराबर बी रेशियो सी बराबर सी रेशियो डी बराबर डी रेशियो ई बराबर 1:2, देन फाइंड ए प्लस सी बी प्लस डी। कुछ नहीं करना, पहले को आप लिखिए सर 1:2। आपको मर्ज करने की ज़रूरत नहीं है सर। आपने 1 2 लिखा, ये कितने टाइम्स हो रहा है, 2, तो ये भी 2 टाइम्स होगा, 4 तो ये भी 2 टाइम्स होगा, 8 तो ये भी 2 टाइम्स होगा, कितना 16। यानी ये वैल्यू आपको मिल गई। आपको सर ए प्लस सी और बी प्लस डी फाइंड करना है सर। तो ए प्लस सी कितना होगा सर 5, और बी प्लस डी कितना होगा सर 10, यानी 5/10 यानी 1/2, और यही आपका आंसर होगा। मतलब कंटिन्यू प्रोपोर्शन में सर हम पहला वैल्यू लिखते हैं, उसके बाद दूसरा, मतलब पहले 2 रेशियो को हम लिखते हैं जैसे 1:2, उसके बाद वो उतना गुना मल्टीप्लाई होता जाता है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन सर। जैसे आ गया इफ़ ए रेशियो बी इक्वल टू सी रेशियो डी इक्वल टू ई रेशियो एफ बराबर 4:5, देन ए प्लस सी प्लस 3 ई बी डी प्लस ई एफ क्या होगा। देखिए सर, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इसमें आपको एक चीज़ जानने को मिलेगी। आपके ए की वैल्यू, सी की वैल्यू और ई की वैल्यू 4 है सर। बी की वैल्यू, डी की वैल्यू, एफ की वैल्यू 5 है सर। ठीक, आप देखिए, इसको अच्छे से बता देता हूँ। ए की वैल्यू, सी की वैल्यू, ई की वैल्यू सर 5 है, और उसके बाद सर बी की वैल्यू, डी की वैल्यू, एफ़ की वैल्यू कितनी है सर 5 है। आप यहाँ पे वैल्यू रख दो सर, तो यहाँ मिलेगा आपको 4 4 और 3 ई, मतलब 4 तियाँ 12। नीचे मिलेगा 5 5 और 3 5। अब आप करते क्या सर, ऐड करो, 4 4 8 12 20/25, यानी ये कट के कितना मिलेगा सर 5 चौक 20, 5 5 25, यानी 4:5। मतलब क्या हुआ सर, जो रेशियो यहाँ पे दिया है वही रेशियो यहाँ पे मिल गया। इसका सर एक लॉजिक होता है। लॉजिक ये होता है कि अगर आपके जो रेशियोज़ हैं उनकी वैल्यू बराबर है सर, और न्यूमरेटर में वही चेंज है जो डिनोमिनेटर में हो, मतलब यहाँ पर ए सी प्लस 3 ई हुआ है और यहाँ सर बी डी प्लस 3 एफ हुआ है, मतलब चेंज सर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में क्या है, सेम है। तो जब भी ऐसा होता है तो जो आपकी वैल्यू दी हुई थी रेशियो में, मतलब यहाँ पे 4:5 दी हुई है ना सर, तो वही वैल्यू उसकी आंसर हो जाती है। मतलब उसके रेशियोज़ वैल्यू में भी कोई चेंजिंग नहीं होती है सर। कंक्लूजन देखिए सर, लिखा है यहाँ पे, इफ़ द चेंज इन न्यूमरेटर एंड चेंज इन डिनोमिनेटर इज सेम। मतलब सर जो चेंज आप न्यूमरेटर में कर रहे हो वही चेंज आप डिनोमिनेटर में कर रहे हो, देन द गिवन रेशियो विल बी इक्वल। तो जो आपका रेशियो दिया होता है वही आपका आंसर होता है सर, उसमें कोई भी चेंजिंग नहीं आती है। आइए एक और क्वेश्चन देखते हैं सर, फिर आपको क्लियर होगा। कह रहा है कि इफ़ ए रेशियो बी इक्वल टू सी रेशियो डी इक्वल टू ई रेशियो एफ इक्वल टू 1/8 आ गया, तो आपको वैल्यू फाइंड करनी है सर
क्यूब रूट ए, क्यूब रूट सी, क्यूब रूट सी, मतलब न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में अगर सेम चेंज हो सर, तो जो आपका रेशियो गिवन होता है ना सर, वही उसका आंसर होता है। इस क्वेश्चन में देखिए सर, इफ़ ए रेशियो बी इक्वल टू सी रेशियो डी इक्वल टू सी रेशियो एफ इक्वल टू 1/8, अगर इसकी वैल्यू 1 है तो क्यूब रूट ऑफ ए प्लस सी, क्यूब रूट ऑफ प्लस सी, क्यूब रूट ऑफ प्लस बी करके आपको आंसर निकालना रहता है उसके होल स्क्वायर का। तो सर आप करते क्या हो, क्यूब रूट, सॉरी सर, क्यूब रूट में आप 1/8 पहले लिखोगे, क्योंकि सर ये वैल्यू चेंज नहीं होगी तो इसको सॉल्व करने का मतलब नहीं है। उसके बाद इसका होल स्क्वायर कर दोगे सर, क्यूब रूट ए 8 का निकालोगे सर तो 1/2 आएगा, और इसका होल स्क्वायर करोगे सर तो कितना आएगा 1/4, और यही आपका क्या होगा सर, आंसर होगा। इसकी वैल्यू सर आप ध्यान देना, इसकी वैल्यू सर यहाँ से आएगी 1/2, और जब इसका स्क्वायर करोगे आप तो ये आ जाएगा 1/4, और यही इसका आंसर होगा। तो आज वाले इस वीडियो में मैं रेशियो का मर्जर, मतलब रेशियो कैसे कैसे मर्ज होता है और इसके डिनोमिनेटर और नोमिनेटर में चेंज करने से क्या क्या चेंजेस आते हैं या चेंजेस नहीं आते, वो मैं डिस्कस करूँगा। एंड रेशियो में भी आपका 4, 5 या 6 क्लास जो भी लेगा उसमें कंप्लीट हो जाएगा। सो आप बने रहिए, हमारे साथ जुड़े रहिए, और भरोसा रखिए 2019 प्री तक मैं अर्थमेटिक का पूरा पोर्शन कवर कर लूँगा। फिर देखता हूँ मैथ कौन, एडवांस मैथ आपको कौन पढ़ाता है। आते हैं सर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है सर, मर्जिंग रेशियो सम एंड प्रोडक्ट। अगर रेशियो आपका सम और प्रोडक्ट के रूप में दिया हो तो उसको मर्ज कैसे करते हैं। लिखा इफ़ 3 वेरिएबल्स आर गिवन, अगर आपको 3 वेरिएबल गिवन दिए हो, मतलब ए एक्स वाई जेड ए बी सी यू वी डब्ल्यू जो भी हो, देन सम ऑफ देम एंड गैप इज सब्सट्रैक्टेड, देन वी गेट रिक्वायर्ड रेशियो। तो आप तीनों को क्या करिए सर, ऐड कर दीजिए, और उनके बीच का क्या करिए सर, गैप निकाल दीजिए, वही आपके आंसर हो जाएंगे। आइए सर इसको एक क्वेश्चन से समझते हैं, ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा सर। कह रहा है सर इफ़ ए प्लस बी रेशियो बी प्लस सी रेशियो सी प्लस ए इक्वल टू 5 रेशियो 7 रेशियो 8 है, देन फाइंड करना है आपका रेशियो ए रेशियो बी रेशियो सी। तो सर आपने इससे मैंने क्या बोला, आप तीनों को क्या करिए सर, ऐड कर दिए। जैसे ही आप ऐड करेंगे तो ये ए 2 बार है सर तो 2a हो जाएगा, ये बी 2 बार है 2b, ये 2c 2 बार, 2 मैंने कॉमन ले लिया तो मिला क्या a प्लस बी प्लस सी। यहाँ पे सर 5 7 12 8 20, इसकी वैल्यू कितनी आ गई 20, यानी a प्लस बी प्लस सी की वैल्यू यहाँ से कितनी आई सर 10। अब देखिए सर ये 10 आ गई। अब आपको गैप निकालना है। गैप का मतलब क्या होता है सर, यहाँ पे a प्लस बी का रेशियो कितना है 5, और यहाँ a प्लस बी सी है, मतलब a प्लस बी तो 5 आ गया ना सर, यानी c कितना होगा 10 माइनस 5 बराबर 5, यानी c की वैल्यू सर कितनी आ गई 5। सेम इसी तरह हम करते हैं सर, b प्लस सी कितना है सर 7, यानी b प्लस सी 7 हो गया, तो a कितना होगा 10 माइनस 7 बराबर 3। यहाँ से सर आप a निकाल लेंगे तो a की वैल्यू कितनी आ गई सर 3। सिमिलरली हम b की वैल्यू फाइंड करेंगे, c प्लस ए कितना है 8, तो b की वैल्यू कितनी हो जाएगी सर, c प्लस ए 8 है तो b की वैल्यू 10 माइनस 8 इक्वल टू 2। हमको कुछ नहीं करना रहता है सर, हम तीनों को ऐड करते हैं सर, उसके बाद हमें a प्लस बी प्लस सी की वैल्यू मिल जाती है। उसके बाद जो आपका गिवन रेशियो है, जैसे a प्लस बी बराबर 5 है तो c बराबर कितना होगा 10 माइनस 5 बराबर 5। हम 10 में से टोटल में से उतना सब्सट्रैक्ट कर देंगे, वही हमारा रिक्वायर्ड आंसर हो जाता है सर। आइए एक क्वेश्चन और देखते हैं सर। कह रहा है सर इफ़ एक्स प्लस वाई रेशियो वाई प्लस जेड रेशियो जेड प्लस एक्स इक्वल टू 8 रेशियो 13 रेशियो 7 है, देन फाइंड एक्स स्क्वायर अपॉन वाई स्क्वायर प्लस जेड स्क्वायर। तो सर यहाँ पे जब हम तीनों को ऐड करेंगे तो मिलेगा क्या, 2xyz इक्वल टू कितना मिलेगा 28, 13 7 20 8 28। तो x प्लस वाई प्लस जेड की वैल्यू कितनी आई सर 14। यहाँ से सर x प्लस वाई आपको गिवन है तो z की वैल्यू कितनी हो जाएगी सर 8 गिवन है, z की वैल्यू 6। यहाँ पे सर जेड एक्स दिया है आपको 7, तो 14 में से 7 गया 7, ये हो जाएगी आपकी y की वैल्यू। फिर हम निकालते हैं सर x की वैल्यू, तो x की वैल्यू सिमिलरली क्या हो जाएगी 1। फिर हम इसमें वैल्यू पुट कर देते हैं और आंसर निकाल लेते हैं। तो सर उसके बाद हम क्या करेंगे, वैल्यू यहाँ पे पुट करेंगे और आंसर निकाल लेंगे सर। तो एक्स स्क्वायर सर 1 का स्क्वायर 1 होगा, वाई स्क्वायर मतलब 7 का स्क्वायर सॉरी 49, और जेड मतलब 6 का स्क्वायर कितना होगा सर 36, और जब इसको प्लस करेंगे मतलब ऐड करेंगे तो वह आ जाएगा 1/85, और यही आपका आंसर होगा। तो सर आपको करना क्या है, जो भी आपका रेशियो दिया हो उस तीनों को हम सम करते हैं। यहाँ पे भी सम करेंगे तो हमको 1 की वैल्यू मिल जाएगी, फिर हम यहाँ से इसको कंपेयर करेंगे, यहाँ से कंपेयर करेंगे, और फिर यहाँ से कंपेयर करके एक्स वाई जेड की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं। और जैसे हमें वैल्यू मिल जाती है तो जो भी हमें दिया उसमें रख के आंसर फाइंड आउट कर लेते हैं। आइए सर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इससे थोड़ा और क्लियर होगा आपको।
If rupee 10,200 is distributed among A, B and C, the ratio of A and B together, B and C together and C ratio A together 8 ratio 11 ratio 15, फाइंड सी शेयर। कह रहा है अगर 10,200 रुपये को A, B और C के मध्य में बांटा जाता है, A प्लस B का रेशियो, B प्लस C का रेशियो और C प्लस A का रेशियो 8 रेशियो 11 रेशियो 15 है रिस्पेक्टिवली में, तो आपको C कितना रुपए पाएगा ये फाइंड करना है। तो सर कुछ मत कीजिए, A प्लस बी, बी प्लस सी, सी प्लस ए, 8 11 15 है, तो यहाँ से A प्लस बी प्लस सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी सर 17, और इस 17 की वैल्यू कितनी हुई सर 10,200, तो एक की वैल्यू कितनी हुई सर 600। तो आप C का कितना निकालें सर 9, तो 9 छक 5400, बस यही आपका आंसर होगा। यहाँ पे 600 से आप मल्टीप्लाई करेंगे आपको मिल जाएगा 900 5400। तो सर आप क्या क्या किए हैं, तो मैंने कुछ जल्दी ही बता दिया आपको। देखिए आप इन तीनों को ऐड किए सर, यहाँ पे 2ABC बराबर 34 मिला, तो A प्लस बी प्लस सी बराबर 17। A प्लस बी का रेशियो कितना दिया है सर 8, तो C का रेशियो कितना हो जाएगा सर 17 माइनस 8 करेंगे मिलेगा 9, ये C हो गया सर। B प्लस सी कितना दिया है सर 11, तो यहाँ पर क्या नहीं है A, तो A नहीं है तो सर 17 में से 11 गया कितना हो जाएगा 6। फिर यहाँ पर C और A है सर, ये दिया है 15 और टोटल कितना है 17 है, तो 17 माइनस 2 15 कितना होगा 2, B की वैल्यू 2। अब सर आपको A B और C की वैल्यू यहाँ पर मिल चुकी है, ए बी सी की वैल्यू मिल चुकी है। अब टोटल कितना हुआ सर 17 है, और 17 की वैल्यू कितनी हुई है 10,200 रुपये। यहाँ पे देखिए सर 17 की वैल्यू कितनी हुई है 10,200, क्योंकि 10,200 तीनों में बांटे जा रहे हैं, तो एक की वैल्यू कितनी आएगी सर 600 रुपये आएगी। और सी का शेयर पूछ रहा है, सी कितने रेशियो में है सर 9, तो 9 में सर आप 600 का मल्टीप्लाई कर दीजिए कितना आएगा 5400, और यही आपका आंसर होगा। सो आई होप ये आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। आइए नेक्स्ट देखते हैं सर। In product, we take LCM of variables and LCM of ratio and find which number is missing to multiply to reach the LCM। सर कहता क्या है कि अगर हमें प्रोडक्ट का रेशियो निकालना हो, तो सर जो वेरिएबल्स दिए होते हैं हम उनका LCM लेते हैं, और जो नंबर्स दिए होते हैं सर हम उनका क्या करते हैं LCM लेते हैं, और फिर उनसे कंपेयर करते हैं, मतलब वेरिएबल के गिवन रेशियो से, और जो आपका LCM वाला है उससे कंपेयर करके जो नंबर मिसिंग रहता है उसको फाइंड आउट करते हैं। आइए क्वेश्चन के थ्रू समझाता हूँ सर। कह रहा सर इफ़ A क्रॉस B, क्रॉस मतलब मल्टीप्लाई, इफ़ A इंटू बी रेशियो B रेशियो C रेशियो C रेशियो A इक्वल टू 2 रेशियो 5 रेशियो 3 है, देन आपको फाइंड करना है A प्लस बी अपॉन C प्लस A। तो सर A B C का रेशियो LCM लेंगे सर तो A B C मिलेगा, और 2 5 3 का LCM ले लेंगे सर तो ये मिलेगा 30, यानी A B C की वैल्यू कितनी हो गई 30। अब देखिए सर क्वेश्चन कहना क्या चाहता था, A प्लस बी की वैल्यू कितनी है सर 2 में कितने का मल्टीप्लाई करेंगे 30 बन जाए, मतलब 30 बन जाए, तो 15, यानी C की वैल्यू कितनी हो गई सर 15। कह रहा है B प्लस सी की वैल्यू कितनी है सर 5, तो यहाँ पे क्या नहीं है A नहीं है सर, A नहीं है। अगर आप A की वैल्यू ऐसी क्या हो सकती है जो मल्टीप्लाई करें 30 मिल जाए, तो आंसर आएगा सर 6। फिर सर आप यहाँ मल्टीप्लाई करिए, CA की वैल्यू कितनी दी है 30, यहाँ पे क्या नहीं है सर B, यानी आप B में क्या मल्टीप्लाई कर दें 3 में कि वो 30 बन जाए, तो वो आ जाएगा 10, तो B की वैल्यू कितनी होगी सर 10। बस आपको यही निकालना रहता है। आप एक बार वेरिएबल्स का LCM लो, फिर आप नंबर्स का LCM लो और कंपेयर कर दो इससे यहाँ पे, तो A B है C नहीं है सर, तो C की वैल्यू कितनी होगी सर 15। यहाँ से सर B की वैल्यू B C है, A नहीं है तो 6, C है B नहीं है तो 10, यानी A की वैल्यू यहाँ पे 6 आ गई, B की 10 आ गई, C की 15 आ गई। आपसे पूछ क्या रहा है सर A प्लस बी कितना होगा, यानी 6 प्लस 10 ये हो जाएगा 16 अपॉन C प्लस A 15 प्लस 6 बराबर कितना हो जाएगा 21, यानी 16/21 इसका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा सर। आइए सर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है सर इफ़ एक्स वाई रेशियो वाई जेड रेशियो जेड एक्स इक्वल टू 2 रेशियो 3 रेशियो 7, देन फाइंड करना है आपको एक्स प्लस वाई प्लस जेड और जेड प्लस एक्स का रेशियो। देखिए सर यहाँ पे LCM लेंगे तो कितना मिलेगा सर एक्स वाई जेड, और यहाँ पे जब करेंगे सर तो कितना मिल जाएगा आपको 28। LCM लेंगे 7 3 और 2 का 42, तो एक्स वाई जेड कितना आ गया 42। सर यहाँ पे एक्स वाई की वैल्यू 2 है, जेड में हम क्या मल्टीप्लाई कर दें तो आपको मिल जाएगा 42, तो आपको कितना मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, सॉरी एक मिनट, हाँ सॉरी सर। तो फिर सर देखिए एक्स वाई जेड इक्वल टू कितना आ गया आपका यहाँ पे 42। सर देखिए एक्स वाई की वैल्यू कितनी दी है सर 2, जेड नहीं है तो जेड की वैल्यू कितनी आ जाएगी सर 21, क्योंकि 21 दूनी 42, एक्स इंटू वाई इंटू जेड कितना होना चाहिए 42। वाई इंटू जेड की वैल्यू कितनी दी है सर
3, तो एक्स वाई जेड की वैल्यू 42 है सर, तो वाई की वैल्यू कितनी हो जाए, एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी सर 14, क्योंकि यहाँ पे एक्स नहीं है। यहाँ सर जेड और एक्स है, वाई नहीं है सर, तो जेड एक्स की वैल्यू कितनी है 7, 7 में क्या मल्टीप्लाई कर दें 42 आ जाए 6, तो वाई की वैल्यू कितनी आएगी सर 6। यानी सर कितनी आ गई, एक्स की वैल्यू आपकी 14 है, वाई की वैल्यू 6 और जेड की वैल्यू 21। एक्स रेशियो वाई मतलब 14 + 6 कितना आ जाएगा सर 20। वाई जेड मतलब 6 और 21 27, और जेड एक्स मतलब 21/14 यानी 15। तो 20 27 35 इस क्वेश्चन का क्या होगा सर, आंसर होगा। आपको कुछ नहीं करना है सर, आप एक बार समझिए, आप एक बार एलसीएम लेंगे किसका, अपने वेरिएबल्स का, और फिर एलसीएम लेंगे किसका, नंबर सा, फिर आप कंपेयर करते जाते हैं। यहाँ पे एक्स वाई है सर 2 है, तो जेड नहीं है सर। एक्स वाई जेड की वैल्यू कितनी है 42, एक्स वाई है 2 है, तो जेड की वैल्यू कितनी आ जाएगी सर 21, तभी आप मल्टीप्लाई करके 42 करेंगे। और इसी तरह आप एक एक करके कंपेयर कर लेते हैं सर। आई होप ये आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। तो फिर आज के लिए बस इतना ही, क्योंकि वीडियो कुछ ज़्यादा लंबा हो जा रहा है। अभी थोड़े टाइप्स के और आपके रेशियो मर्जर्स बचे हुए हैं, फिर मैं देखता हूँ वो क्या होंगे, कैसे सॉल्व होंगे। वो अगली क्लास में के लिए वेट करिए आपका, तब तक के लिए बाय।